ये एलजी की फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। इसमें क्या है, स्पिन के टाइम क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा साउंड कर रही है, मतलब इतना साउंड कर रही है कि बता नहीं सकते। अभी फिलहाल आप देख रहे हैं इसका ड्रम भी जो है डिसबैलेंस है। तो सिंपली मैं क्या है बैक साइड से आपको दिखाता हूँ, और इसका जो ड्रम है बहुत ठक ठक की आवाज़ कर रहा है, जो कपड़े डालते हैं और ज़्यादा साउंड करता है। तो इस तरीके की दिक्कत आ रही है आपके सामने, तो आपको इसको कैसे सॉल्व करना है। अभी फिलहाल सिंपली हम बात करते हैं कि अगर बहुत ज़्यादा डिसबैलेंस मशीन होती है या फिर बहुत ज़्यादा मशीन जो है साउंड करती है, तो क्या कंडीशन रहती है। डिसबैलेंस में क्या होगा, तब भी साउंड करेगी क्योंकि आपका नीचे फर्श जो होगा वो लेवल में नहीं होगा, तो इस कंडीशन में बहुत ज़्यादा साउंड करती है। तो अभी सिंपली हम जो है मशीन ऑन करते हैं। यहाँ पर ये आप देख रहे हैं मशीन ऑन कर दी, पानी आउट होना स्टार्ट हो गया है। यहाँ पर हमने स्पिन मोड पे किया है इसको, इसमें एक कंबल डाला है आप देख सकते हैं, और उसके बाद जो है इनको ऑपरेट करते हैं। ठीक है, तो अभी बैक साइड चलते हैं, और उसके बाद जो है आप ड्रम की कंडीशन देखेंगे, ड्रम कितना आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है। तो यहाँ पर मशीन जो है हमने स्पिन मोड पे ऑन कर दी, तो आप देख रहे हैं ड्रम बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है। जितनी टाइमिंग कम होती है उतनी ज़्यादा साउंड करता है ड्रम। इस तरीके की दिक्कत इसमें मशीन में है। तो सिंपली क्या है यहाँ पर, मतलब जो ड्रम है, एक तो आपको फर्श देख लेना है कि जहाँ पे मशीन रखी है वो लेवल में होना चाहिए, अदरवाइज़ वो लेवल में नहीं, तब भी आपकी मशीन बहुत ज़्यादा साउंड करेगी। और एक चीज़ है, अगर इसकी जो लेगें होती हैं, सॉकर होते हैं, अगर वो टूट जाते हैं, गल जाते हैं, जिस पे ये ड्रम रुका होता है, तब भी बहुत ज़्यादा मशीन साउंड करती है। एक कंडीशन और होती है, अगर आपका जो है स्पिन के टाइम पे साउंड बहुत ज़्यादा करती है, तो आपका गियरबॉक्स अगर ख़राब हो जाता है, जैसे गियरबॉक्स की गरारी कट जाती है काफ़ी टाइम के बाद, तो गियरबॉक्स की गरारी कटती है तो वहाँ पर नीचे पानी आना स्टार्ट हो जाता है। उससे आप क्लियर कर सकते हैं कि आपका गियरबॉक्स 100% ख़राब है। तो अगर गियरबॉक्स ख़राब होता है तब भी बहुत ज़्यादा साउंड करती है मशीन। तो सिंपली यहाँ पर लेग या गियरबॉक्स ये सब कुछ ओके है, कोई दिक्कत नहीं, फर्श भी लेवल में। बट इसमें जो मेन कंडीशन है वो आप देख लें कि इसमें जहाँ पर मशीन रखी थी, जहाँ पर मशीन को रखा था, वहाँ पे क्या है, इसकी बॉडी बिल्कुल गल गई। आप देखें बॉडी बिल्कुल डिसबैलेंस है, जब टाइमिंग बहुत कम रहती है। मैं अंदर से थोड़ा दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ जिससे कि आप क्लियर नज़र आ जाए कि बॉडी जो है बिल्कुल ही टूट गई है। ये देखें आप, ये पानी जहाँ पे पड़ रहा था मशीन पे, तो इसी वजह से पानी पड़ने से ज़्यादा जल्दी बॉडी गल जाती है। ये देखें साउंड भी बहुत कर रही है मशीन पूरी। मैं चारों साइड से दिखाता हूँ आपको बॉडी, ये देखें, मतलब इस साइड की थोड़ी बहुत ठीक भी है, बट एक साइड बिल्कुल ही मशीन की जो कंडीशन है बहुत ज़्यादा बुरी कंडीशन हो गई है। तो अगर बॉडी गल जाती है तब भी आपकी मशीन बहुत ज़्यादा साउंड करती है, क्योंकि ड्रम इसका एक साइड झुका है। अच्छा, मैं मशीन को ओपन करके फिर मैं आपको दिखाता हूँ क्लियर तरीके से, जिससे कि आपको अच्छे समझ आ जाए कि ड्रम जो है अभी हमने क्या ऑफ कर दिए। तो सिंपली क्या करेंगे, हम इसको ओपन करते हैं और ड्रम देखें आप, एक साइड झुका है, मतलब लेफ्ट हैंड साइड ड्रम बिल्कुल ही डाउन हो गया है। हालांकि नीचे से लेवल है, बिल्कुल ही फर्स्ट लेवल है, बट लेफ्ट साइड बिल्कुल जिस तरह बॉडी बेकार है उसी तरफ जो है, मतलब इसका ड्रम बिल्कुल ही डाउन हो गया है। तो एक तो क्या है, हमने कस्टमर से बात की, अगर मशीन वो है डेंटिंग के लिए देंगे तो जाहिर सी बात है हम इसको जल्द से जल्द ठीक कर देंगे। तो फिलहाल उन्होंने बोला था कि 1-2 दिन में हम बताते हैं, तो हमने कहा ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो डेंटिंग होगी एकदम ओके हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं रहेगी। तो इसकी बॉडी बहुत ज़्यादा डैमेज हो गई, इसी वजह से साउंड कर रही है। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दें।